Hello everyone, this is Ashwini Sharan. I welcome you all on behalf of the Lex Templum. And today we will have an interactive session with Mr. Kamlesh Kumar Singh. Sir, who is a civil judge junior division and posted in Bihar. And in 2018, he passed out his BA LLB. In the appearing, he cleared the LLM entrance examination of BHU along with CLAT LLM. In the CLAT LLM, he scored very good rank of 51. And in the BHU LLM entrance examination, he scored 7th rank. And after counseling, he got admission in the LSIU Bangalore and did his BA Business Law Specialization LLM from LSIU Bangalore. And in the same year, he also appeared for the 38th Bihar Judicial Services examination. And he also cracked the TT along with mains with a very good rank of 123rd and currently posted in Gaya. So, welcome, sir. I will not waste much of our time and start the session. Thank you, Mr. Aswin. Yeah, welcome, sir. Yeah, let me introduce first of all myself. This is Kamlesh Kumar Singh. I did my LLB from Law School BHU, Banaras Hindu University in year 2018. Then I appeared in entrance exam of LLM in 2018 itself. And then I got admission in National Law School, Bangalore. And I also got 7th rank in LLM entrance of BHU, but I left BHU and took admission in National Law School, Bangalore. While doing my LLM, I appeared in exam of NET and I also qualified for NET and JRA both. And during my LLM, I also cracked prelims as well as mains exam of Bihar Judicial Services in my first attempt. Then after that, I also taught for 6 months in Presidency University, Bangalore. And then I joined Bihar Judicial Services in 2020. So here, I'm supposed to talk about the preparation of judiciary as well as the preparation for LLM entrance for newcomers, especially those students who are doing their LLB. So I would like to interact with you all guys in Hindi, in English as well. So agar aap LLB final year mein ho aur aap LLM mein admission lena chahte hain, to basically kuch laws hain, jaise contract hai, law of torts hai, constitutional law hai, jurisprudence hai, international law hai aur IPC hai. Ye 6-7 subject aise hai jo bahut important ho jate hain LLM entrance ke liye. अगर आपका इस पे अच्छे से कमांड है तो आई होप श्योर कि आप एलएलएम एंट्रेंस में क्लैट में और अदर यूनिवर्सिटीज लाइक बीएचयू, दिल्ली यूनिवर्सिटी, अलाहाबाद यूनिवर्सिटी, इन सभी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन पा सकते हैं. सबसे महत्वपूर्ण बात मेरे साथ यह थी कि मैं एलएलएम करते हुए व्हाइल आई वाज परसुइंग माय एलएलएम क्वालिफाइड इन जीआरएफ एज वेल एज जुडिशियल बोर्ड. So it becomes very tough when you are a student of national law school and you are appearing in NET examination and judicial examination. So main baat hai ki aap kaise preparation karoge, LLM bhi aap saath mein aap continue karna hai aapko aur aap judiciary ke liye bhi baith rahe ho, NET JRF ke liye bhi baith rahe ho. To usme aapko main focus ye karna hai, agar aapne LLB ke time acche se study ki hui hai to aapko problem zyada nahi hone ja rahi hai. Agar aapne LLB ke time thodi bahut मेहनत की हुई है तो थोड़ी टफ होगा आपके लिए कि ड्यूरिंग एलएलएम आपको नेट भी अपीयर होना है, जुडिशरी के लिए भी अपीयर होना है. तो मैं कुछ स्पेशल बुक्स के बारे में आपको बताऊंगा जो कम टाइम में, जहां तक मेरा मानना है, अगर कोई स्टूडेंट एलएलबी में थोड़ा बहुत अच्छे से पढ़ा होगा ड्यूरिंग हिज और हर एकेडमिक्स, देन उनको मतलब 5 से 6 महीने 5 to 6 months दे में टेक फॉर जुडिशियल प्रिपरेशन. क्योंकि कुछ बुक्स है, जैसे मैंने जो मैंने प्रीफर किया था अपने जुडिशियल एग्जामिनेशन के लिए, अशोक कुमार जैन की एक गाइड आती है, 3 वॉल्यूम आती है, उसमें जो 3rd वॉल्यूम है प्रोसीजरल लॉ के लिए बेस्ट है. आई गॉट 109 मार्क्स इन आउट ऑफ 150 इन बिहार जुडिशियल सर्विसेज मेंस पेपर. तो मेरे मार्क्स बहुत अच्छे आए थे प्रोसीजरल लॉ में. तो आपको मैं बहुत ब्रीफ बोलूंगा, मैं ये नहीं कहूंगा कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के लिए एमपी जैन पढ़ो, मैं ये नहीं कहूंगा कि आप सीपीसी के लिए मुल्ला को पढ़ो, टकवानी को पढ़ो फॉर द जुडिशियल सर्विसेज. क्योंकि अगर आप मुल्ला को पढ़ते हो, एमपी जैन को पढ़ते हो, तो देन यू कैन बिकम ए स्कॉलर, देन यू कैन बिकम गुड रिसर्चर, बट यू कैन नॉट बिकम जुडिशियल मैजिस्ट्रेट विच आई एम. सो अगर आपको जुडिशियरी क्रैक करना है
तो आपको बहुत रिजर्व और बहुत लिमिटेड होके पढ़ना है उसमें। जुडिशियरी के लिए ये रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप मोटी मोटी किताबें पढ़ो, आप AIR पढ़ो, आप NCERT की किताबें पढ़ो GK GS के लिए, ये बिल्कुल इसकी कोई जरूरत नहीं है। अगर आपको जुडिशियरी करनी है तो 5 to 6 months आपको जो AKJN की गाइड है, जो मैंने प्रीफर किया था, और बेयर एक्ट पे आपको अच्छे से कमांड आपका होना चाहिए। जो भी लॉज, जो कोडिफाइड लॉज है, लाइक IPC है, कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है, CPC है, CRPC है, एविडेंस है, उसके जो बेयर प्रोविजन है, स्पेशली दोज विच हैज बीन आस्क्ड इन प्रीवियस 10 years, आपको 10 साल के प्रीवियस ईयर के जो पेपर होंगे, प्रीलिम्स और मेंस। जनरली होता क्या है, प्रीलिम्स तक बच्चे मेहनत करते हैं और जैसे प्रीलिम्स क्वालिफाई होता है, जो 10 years प्रीवियस पेपर मेंस में पूछे गए हैं, लोग उसी को प्रिपरेशन करते हैं और मेंस में अच्छा नंबर उनको मिलता भी है। तो मैं बस यही कहूंगा कि आपको ज्यादा मतलब कि ब्रॉड नहीं जाना है, आपको बहुत लिमिटेड होके पढ़ना है। आपके पास एक अच्छी प्लानिंग होनी चाहिए, स्ट्रेटजी होनी चाहिए LLM प्रिपरेशन के लिए भी और जुडिशियरी के लिए भी। और आप अगर आप जज बनना चाहते हो, जुडिशियल मैजिस्ट्रेट बनना चाहते हो, तो आपको मोटी किताबें पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। आप बेयर एक्ट पे फोकस करो, प्रीवियस ईयर के पेपर पे फोकस करो, और जो अशोक कुमार जैन की गाइड आती है, 3 volume जुडिशियल गाइड है, उसको आप देख सकते हो। और उसमें जैसे उसमें 3rd volume आप अगर देखते हो तो उसमें प्रोसीजरल आप कर सकते हो, कॉन्ट्रैक्ट और उसकी उनमें बहुत अच्छी दी हुई है 2nd volume में। और जो अदर सब है, उनके लिए भी अशोक कुमार जैन की एसेंट पब्लिकेशन की ही बुक आती है, तो आप उसको भी देख सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपको LLM में एडमिशन मिल जाए, ड्यूरिंग LLM आप जुडिशियरी भी क्वालिफाई कर लो, तो उसके लिए बहुत रिजर्व और बहुत लिमिटेड होके पढ़ना है। आपको अप्रोक्स 10 to 12 hours पर डे स्टडी करनी होगी। अगर मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं, जब मैं BHU में था तो 2015 से 2018 जो मेरा बैच था LLB का, तो मैं 10 to 12 hours डेली पढ़ाई करता था। इसीलिए जब मैं 2018 में जब मैं था तो अपीयरिंग में मुझे क्लैट में मेरा अच्छा रैंक हुआ, BHU LLM एंट्रेंस मैंने 7th rank पाया, बट मैं नेशनल लेवल बैंगलोर में मैंने अपना एडमिशन लिया। और मेरे LLB की अच्छी पढ़ाई होने के कारण ही आई गॉट GRF एज वेल नेट इन माई अपियरिंग, एंड ऑल्सो आई क्वालिफाइड फॉर बिहार जुडिशियल सर्विसेज। तो मेन फोकस और प्रीलिम्स की जहां तक बात है जुडिशियरी के लिए, तो प्रीलिम्स में आपका मेन फोकस आप प्रीवियस ईयर के पेपर को देखो। अगर आप OP त्रिपाठी की एक गाइड आती है जिसमें उन्होंने क्या किया कि 4-5 states के प्रीवियस ईयर के प्रीलिम्स के पेपर को उन्होंने कंबाइन करके दिया हुआ है। परीक्षा मंथन भी एक अच्छी गाइड है जो अभी आजकल बहुत पॉपुलर है बच्चों के बीच में, तब उनको प्रीफर कर सकते हो। जो प्रीवियस ईयर के पेपर को लो, आप स्टैंडर्ड को देखो। आपको जिस भी फील्ड में आप जाना चाहते हो तो पहले आप फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डिसाइड विच काइंड ऑफ क्वेश्चंस दे आर आस्किंग। आपको ये पता होना चाहिए कि स्टैंडर्ड क्या है क्वेश्चन का। अगर आप एक डिसाइड कर लो, एक प्रीवियस ईयर के पेपर का पैटर्न आप चेक कर लेते हो 10 साल का, 10 years का, तो आपको एक ब्रीफ आइडिया मिल जाएगा कि मुझे क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो बस ऐसे ही बुक पढ़े जा रहे हैं, बेयर एक्ट पढ़े जा रहे हैं, उनकी सिलेक्शन नहीं हो पा रही है। कुछ तो ऐसे PT मास्टर होते हैं जो PT में अच्छा स्कोर करते हैं बट मेंस में उनका नहीं हो पाता है, बिकॉज दे ओनली नो व्हाट दे हैव टू डू, दे डोंट नो व्हाट दे डोंट हैव टू डू। जुडिशियरी के लिए ये बहुत जरूरी होता है कि क्या नहीं पढ़ना है। और एक कैसे पता चलेगा, जब आप 10 years प्रीवियस ईयर पेपर को आप देखोगे तब आपको बहुत एक ब्रीफ आइडिया मिलेगा। और जुडिशियल मैजिस्ट्रेट बनने के लिए आपको बहुत लिमिटेड होना है। मैं बहुत रिपीटेडली मैं आपको बताया जा रहा हूँ कि आपको बहुत लिमिटेड होना है, आपको मोटी किताबें बिल्कुल नहीं पढ़नी है। आपको प्रीवियस ईयर का पेपर देखो और जितनी ब्रीफ एकदम स्मॉल लैंग्वेज बहुत जिसका आपको समझ में आए, यानी कि आप IPC का PSA पिल्लई की बुक है, CRPC केलकर की बुक है, TPA में आप जाओगे तो अच्छी अच्छी किताबें वहां भी, त्रिपाठी की बुक है, RK सिन्हा की बुक है। तो जो बुक्स है वो एकेडमिक पर्पजेस के लिए है, जुडिशियल एग्जामिनेशन के लिए 10 years के प्रीवियस ईयर के पेपर होने चाहिए आपके पास, बेयर एक्ट पे आपका अच्छा कमांड होना चाहिए, एंड देन गाइड ज्यादा प्रीफर करो। अब बजाय कि आप कोई बुक कम प्रीफर किया करो, आप गाइड से पढ़ोगे तो कम टाइम में आप ज्यादा चीजों को कवर अप कर सकते हो। तो अब प्रीलिम्स की जहां तक बात है, तो मैंने कहा 10 years के प्रीवियस ईयर के देखो, उसके साथ बेयर एक्ट को पढ़ो, और एक काम और आप कर सकते हो, गाइड को भी प्रीफर कर सकते हो एक बार। और GK के लिए आप लिमिटेड को पढ़ो और प्रीवियस ईयर के पेपर देखो, और स्टेट के लिए घटना चक्र की बुक बहुत अच्छी है आपके टाइम में प्रीलिम्स को क्वालिफाई करने के लिए। अगर UP दे रहे हो, बिहार दे रहे हो, झारखंड दे रहे हो, छत्तीसगढ़ को आप दे रहे हो, उत्तराखंड दे रहे हो,
हरियाणा दे रहे हो, तो इन सब स्टेट्स के लिए आप परीक्षा मंथन और ल्यूसेंट बस दो। मैं नहीं कहूंगा आप एनसीईआरटी की किताबें पढ़ो, यू आर नॉट गोइंग टू अपीयर इन यूपीएससी और सिविल सर्विसेज, यू आर हियर टू क्वालिफाई जुडिशियरी एंड फॉर जुडिशियरी ल्यूसेंट एंड घटना चेक बहुत सफिशियंट होते हैं, तो आप उसको बहुत ब्रीफ होकर पढ़ो और प्रीवियस ईयर के पेपर बहुत जरूरी हो जाते हैं जिस स्टेट के लिए आप अपीयर होते हैं। एक बार जब आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाए तो मेंस के लिए जुडिशियरी के लिए क्या करना होता है, मेंस के लिए आप 10 साल के प्रीवियस ईयर के पेपर लो जिस स्टेट के मेंस का बैठने जा रहे हो, 10 ईयर के प्रीवियस ईयर का पेपर लो, उनको सॉल्व करो, उससे आपको ब्रीफ आइडिया मिलेगा कि लेवल क्या है। इसमें बिहार यूनिवर्सिटी सर्विसेज की बात करो तो अभी मेंस होने वाला भी है कुछ दिनों में, उसमें अगर जीके जीएस में आप जाओगे तो 10 साल के पेपर उठाओ आप, उनको सॉल्व करो और उसके बाद जीके के लिए, उसके बाद आप ल्यूसेंट देख सकते हो और आपको साइंस के लिए उपकार पब्लिकेशन की बुक आती है विद 10 इयर्स। अगर आप 10 साल के पेपर को सॉल्व किए हो तो मतलब कि 60-70% उससे आपका हो जाएगा। बाकी जो बच्चे ल्यूसेंट का मिसलेनियस जो पोर्शन है उसका अच्छे से देखो और उसके बाद साइंस के लिए आप उपकार पब्लिकेशन को प्रीफर कर सकते हो। जहां तक लॉ की रह गई बात, लॉ के लिए जुडिशरी किसी भी स्टेट के मेंस के लिए 10 साल के प्रीवियस पेपर अगर आप कर लेते हो तो दैट वुड बी मोर देन सफिशियंट एज आई थिंक। अगर आप 10 साल के पेपर को कर लेते हो, बाकी सभी लोग वही कहते हैं करने के लिए तो और लोग कहते हैं, बट ऑल दी स्टूडेंट्स हु हैव क्वालिफाइड फॉर जुडिशियल सर्विसेज दे वेंट थ्रू 10 ईयर्स प्रीवियस ईयर पेपर ड्यूरिंग देयर मेंस, दे डू नॉट प्रीफर एनी काइंड ऑफ बुक व्हाइल प्रिपेयरिंग फॉर मेंस। मेंस के लिए अगर आप बुक प्रीफर करते हो तो आप उलझ जाओगे। अगर आपको मैं कहूंगी आप सीपीसी के लिए मुल्ला को पढ़ो या टकवानी को पढ़ो, सीके टकवानी को आपने उठाया तो 2-3 महीने आपको टकवानी को खत्म करने में लग जाएगा और प्रीलिम्स मेंस के बीच में 2-2.5 महीने का गैप ही होता है। तो आप स्कॉलर तो बन सकते हो, यू कैन बी अ गुड रिसर्चर इन दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट इन विच यू हैव टू गन थ्रू बुक, बट इट कुड नॉट बी अ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट। अगर आप जज बनना चाहते हो, जुडिशियल मैजिस्ट्रेट बनना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपको बहुत लिमिटेड और रिजर्व होकर पढ़ना है। और मेंस में अगर आपको वे ऑफ राइटिंग पे काम करना है, मान लो कि मैं जैसे था, बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनकी राइटिंग अच्छी नहीं होती है, उनको लगता है कि जो मैंने आज लिखा 10 दिनों बाद मैं खुद ही नहीं पढ़ पाता हूँ, दैट इज नॉट एलिजिबल टू रीड। उनके लिए स्पेशली क्या करना है, जो 2 वर्ड आप लिखते हो उनमें थोड़ा सा स्पेस रखो, क्योंकि अगर राइटिंग सही नहीं है तो आपको वे ऑफ राइटिंग को सही करना है, 2 वर्ड के बीच में गैप रखो। अगर कोई भी आंसर आप लिख रहे हो तो उसको डायग्राम क्लोज पार्ट में बनाओ, और कोई भी अगर किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक जैसे रेस जूडी काटा को आप एक्सप्लेन कर रहे हो सेक्शन 11 को, तो आप लिखो देयर फॉलोइंग इनग्रेडियंट्स ऑफ रेस जूडी काटा, फॉलोइंग टर्म यूज करो आप, और चाहे फॉलोइंग एसेंशियल्स ऑफ टर्म रेस जूडी काटा, और उसको पॉइंट वाइज ABCDE और फिर उनको लिखो एक बार और फिर उनको अलग अलग एक्सप्लेन करो आप। जो भी आप केस लॉ लिखते हो तो जो भी अपीलेंट है और रिस्पोंडेंट है उनका नाम ऊपर नीचे होना चाहिए, ठीक। और जब भी कोई जजमेंट लिखो तो अगर आपको ईयर याद है तो ईयर को भी आप डाल सकते हो, नहीं याद है तो कोई बात नहीं है। अगर किसी इंपॉर्टेंट जजमेंट में जैसे आप मिनर्वा मिल लिख रहे हो, केशवानंद भारती लिख रहे हो, मेनका गांधी लिख रहे हो, कोट कर रहे हो, तो उसमें अगर जस्टिस का नाम याद है तो जस्टिस का नाम भी कोट करोगे तो उससे भी अट्रैक्टिव होगा आंसर आपका। जैसे आप कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का आंसर कर रहे हो आप, चाहे और भी सब्जेक्ट जैसे आप आईपीसी का डेफिनेशन क्लोज कर रहे हो, तो और कोई फिलोसफर है, कोई ज्यूरिस्ट है, पॉपुलर ज्यूरिस्ट का अगर डेफिनेशन आपको याद है, उनका नाम याद है, तो उनको आप कोट करोगे तो उससे भी मार्क्स मिलते हैं। जैसे ही आप उनका नाम डालो उसके नीचे एक लाइन डाल दो, वो मतलब कि दूर से भी समझ में आए कि हाँ आपने किसी को कोट किए हुए हैं वहां पे आपने। तो मतलब अगर आपकी राइटिंग सही नहीं है तो वे ऑफ राइटिंग आपको बहुत अच्छा करना होगा। वे ऑफ राइटिंग में फ्लो चार्ट बिल्कुल ध्यान में रखना, जैसे हाउ मेनी देयर आर मेनी ग्राउंड्स ऑन व्हिच अ मुस्लिम वीमेन और मैन कैन टेक डिवोर्स, तो डिवोर्स के ग्राउंड लिखने हैं तो उनको फ्लो चार्ट में आप एक बार दिखा दो और फिर नीचे उसको वन बाय वन एक्सप्लेन करो, ठीक। तो फ्लो चार्ट आप जरूर फॉलो करना, और कोई भी मतलब कि कोई भी आंसर लिखने से पहले उनका बेयर एक्ट का प्रोविजन कोडिफाइड लॉ है, जैसे प्रोसीजरल लॉ है, आईपीसी है, कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है, तो जो भी प्रोविजन है, सेक्शंस हैं, उनको आप पहले लिखो, फिर उनको तोड़ो इंग्रेडिएंट्स में। बीच में अगर आपके पास टाइम है, बिकॉज मेंस में टाइम मिलता नहीं है, जैसे हम तो बैठ के बातें करते हैं तो लगता है यार कि बहुत टाइम है हमारे पास, तो जैसे आप मेंस में बैठो, जैसे बिहार के मेंस में मैं बैठा था तो 6 क्वेश्चन करने को आता है, उसमें भी ए और बी करके आता है एक क्वेश्चन में, तो 12 क्वेश्चन हो जाते हैं ओवरऑल, 3 घंटे आपके पास टाइम होता है। और एक पेपर में मान लो प्रोसीजर लॉ है तो 4 सब्जेक्ट थे बिहार में, तो एक पेपर में 4 सब्जेक्ट आपको लिखने हैं, फिर लंच के बाद एक पर और आपको लिखना होता है, तो इतना टाइम मिल नहीं पाता है कि हर चीज को आप सीक्वेंस वाइज लिख लो, जैसे अभी आप डिस्कस कर रहे हैं बैठकर,
ओके तो आपको वहां ये ध्यान रखना है कि कुछ मिस ना हो, आपका आंसर कंटेंटफुल हो। अगर आप लिख रहे हो तो आपके आंसर में कंटेंट होना चाहिए। सर एकेडमिक पेपर में हम लोग क्या करते हैं, जैसे एलएलबी करते हैं, बीएलएलबी, तो दो तीन क्वेश्चन अच्छे से आया लिख दिए और बाद में तो हम घुमा घुमा के आंसर कुछ भी डाल देते हैं कि चलो सर तो नंबर डाल ही देंगे कुछ ना कुछ, चलो पास हो ही जाएंगे हम लोग। वहां ये सब नहीं करना है आपको, वहां पे आपको ट्राई करना है कि आपको कंटेंट दे उसमें आंसर, वहां पे घुमाना नहीं है। क्योंकि वहां पे जो कॉपी चेक करते हैं बहुत आराम से चेक करते हैं, 3-4 महीने लग जाते हैं मेंस के रिजल्ट आने में। हम लोग के एकेडमिक एग्जाम 1 से 1.5 महीने में रिजल्ट आ जाते हैं, तो वहां पे टाइम लगता है। तो एकेडमिक एग्जाम में जो हम लोग फॉर्मूला अपनाते हैं कि चलो याद नहीं आ रहा है कुछ भी डाल दो मार्क्स तो आ ही जाएंगे, वहां ये सब नहीं करना है। वहां पे आपको ऐसे रेडी होकर जाना है कंटेंट। कभी कभी क्या होता है कि आप केस लॉ भूल जाते हो, किसी टॉपिक के एग्जामिनेशन हॉल में आप बैठे हो, केस लॉ याद ही नहीं आ रहा है, तो उसपे ज्यादा फोकस नहीं करना है। आपको आंसर याद है, मतलब बेयर एक्ट याद है, मीनिंग याद है, डेफिनेशन याद है, उसको आप लिखो, बेयर एक्ट को लिखो, इनग्रेडिएंट को लिखो, एक्सप्लेन करो। अगर आप केस भूल चुके हो एट द एंड आप जाकर केस लॉ याद आता है, चलो केस मुझे याद आ गया, तो लास्ट में लिख दो इन दैट केस सुप्रीम कोर्ट और हाउस ऑफ लॉर्ड्स और प्रिवी काउंसिल व्हाट एवर हेल्ड दैट, जो है लास्ट में भी आप उसको एड ऑन कर सकते हो। मतलब ओवरऑल आपका जो है वहां पे मेंटल स्टेटस बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, मेंटली आपको बहुत स्ट्रांग होना एग्जामिनेशन हॉल में, क्योंकि वहां पे क्राउड इतनी रहती है, शोरगुल भी होगा वहां पे, आप फ्रस्ट्रेट हो गए कि यार मुझे नहीं आ रहा है, वो तो रुक ही नहीं रहा, वो लिखे जा रहा है, उसका हो जाए मेरा ना हो, ऐसा नहीं होता है। लॉ क्या है, जब आप मेंस पेपर में बैठते हो तो 5-6 पेपर आपको लिखने होते हैं। हो सकता है किसी का पहला पेपर, जैसे मेरा मान लो आपका पहला पेपर खराब हो गया, तो आपको लगा अरे यार अब तो मेरा मेंस होगा ही नहीं, मेरा पहला पेपर खराब हो गया, ऐसा नहीं होता है। हो सकता है जिसका पहला पेपर अच्छा हुआ हो दूसरा पेपर उसका खराब हो जाए, आपका दूसरा पेपर अच्छा हो जाए। तो लॉ में मेंस लिखते टाइम लास्ट तक किसी से कुछ बात नहीं करना है, फोन अपना ऑफ रखिए, घर पे बात करिए और किसी से बात नहीं करना है, अपने आप को बिल्कुल रिजर्व होकर सेंटर पे जाना है, चुपके से एग्जाम देकर आ जाना है। वहां से बात किसी से बात करोगे लोग कहेंगे अरे आपने तो छोड़ दिया, आपने तो लिखा ही नहीं, तो बहुत इजी क्वेश्चन था जो आपने मिस कर दिया, अब आपका नहीं होगा, आप फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। दूसरा पहला पेपर तो थोड़ा आपका खराब हुआ ही, दूसरा भी खराब हो जाएगा, कल का भी खराब होगा, आप मान लो कि आपका सिलेक्शन होने जा ही नहीं रहा है। तो इसलिए आपको वहां पे बहुत लिमिटेड रहना है, बहुत कम लोगों से सेंटर पे बात करना होता है। और लाइफ में जब आप एक जुडिशियल एस्पायरेंट हो, आप स्टूडेंट हो, कॉम्पिटेटिव स्टूडेंट हो, तो आप बहुत नेगेटिव लोगों से बात मत करो, बहुत पॉजिटिव लोगों से ही बात करो। बिकॉज आज के टाइम में स्टडी तो सभी लोग करते हैं, लेकिन सिलेक्शन उन्हीं का होता है जो मेंटली बहुत स्ट्रांग होते हैं। आप मेंटली तभी स्ट्रांग रह सकते हो जब आपके पास पॉजिटिव एम्बियंस है, पॉजिटिव लोग हैं। नेगेटिविटी बहुत ज्यादा भरी हुई आज के टाइम में, अगर किसी से नहीं बनना है उनको जस्ट लीव देम एंड मूव ऑन। आपको मूव ऑन लाइफ में करना होगा हर चीज से, आपको मेंटली बहुत स्ट्रांग रहना होगा। नहीं तो होता क्या है, जब आप प्रीलिम्स का पेपर देने जाओगे, इफ यू आर नॉट मेंटली स्ट्रांग देन यू विल बी कंफ्यूज इन डूइंग योर आंसर। आप जब आंसर करने जाओगे, ऑप्शंस देखोगे, आपको लगेगा मैंने इसको पढ़ा था कहीं, यार याद नहीं आ रहा कि ए होगा कि बी होगा, क्यों? क्योंकि यू आर इन कंफ्यूजन। एंड लॉ इज अ फॉरगेटेबल, लॉ बहुत फॉरगेटेबल होता है, लॉ में रिविजन बहुत जरूरी है। कभी कभी हमारे अकेडमिक पेपर के टाइम, एलएलबी के टाइम हम बहुत पढ़ते हैं तो बहुत सारी चीजें याद रहती हैं, उसके बाद 10-15 दिन बाद सारी चीजें हमारी भूल जाती हैं, क्यों? क्योंकि लॉ फॉरगेटेबल है। लॉ में क्या करना है, आपको रिविजन करना है, और रिविजन के लिए आपको बहुत टाइम चाहिए। अगर आप जितना टाइम दोगे उतना ही लॉ आपका स्ट्रांग होगा। कोई भी सब्जेक्ट, जिस सब्जेक्ट पे आप ज्यादा टाइम देते हो, और दूसरी चीज ये भी होती है कि जो टीचर आपको अच्छा पढ़ाता है वो सब्जेक्ट आपका इंटरेस्टिंग हो जाता है। तो और कोई सब्जेक्ट आपको एकेडमिक में एलएलबी के टाइम आपको अच्छे से पढ़ाया गया है तो उसको आपका स्ट्रांग होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन जो नहीं पढ़ाया जा रहा है और जो इम्पोर्टेंट है एंट्रेंस के या जो रिटेनिंग के से पढ़ना है, ये डिफेंस आपका नहीं होना चाहिए कि सर आई कुड नॉट रीड दिस सब्जेक्ट बिकॉज आई डिड नॉट हैव गुड टीचर ऑन दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट। आपको खुद से सेल्फ स्टडी करना होगा, सीनियर से हेल्प लेना होगा, अपने कलीग से हेल्प, जो स्टूडेंट है आपके जो बैचमेट्स हैं उनसे हेल्प लेना होगा आपको। और जो मैं बिल्कुल यही आपको ब्रीफ कहूंगा, आप लिमिटेड रहो। अगर जुडिशियल मैजिस्ट्रेट आपको बनना है तो आपको मोटी मोटी किताबें नहीं पढ़नी है, इसको भूल जाओ आप। अब बहुत गाइड पढ़ो, बेयर एक्ट पढ़ो, बहुत लिमिटेड रहो। मैं ये नहीं बोलूंगा कि मैंने एमपी जैन को पढ़ा था, मैं अपने लाइफ में एमपी जैन को कभी नहीं पढ़ा हूं। मैं अपियरिंग में नेट जेआरएफ किया हूं, मैं अपियरिंग में जुडिशियल मैजिस्ट्रेट बना हूं, अपियरिंग में नेशनल स्कूल बैंगलोर में एडमिशन लिया हूं, बीएचयू में रैंक पाया हूं, अच्छी रैंक, लेकिन मैं एमपी जैन को कभी नहीं पढ़ा अपने लाइफ में। मैं वीएन शुक्ला को पढ़ा था, वो भी एकेडमिक के टाइम, जुडिशियरी के प्रिपरेशन के टाइम, एलएलएम एंट्रेंस के प्रिपरेशन के टाइम मैंने कोई बुक नहीं पढ़ी है। लेट मी बी वेरी फ्रैंक हियर, आई डिडंट रीड एनी काइंड ऑफ नो हेवी बुक और लेंथीएस्ट बुक व्हाइल डूइंग प्रिपरेशन फॉर माय एलएलएम एंट्रेंस और जुडिशियरी।
तो मैं गाइड पढ़ता था और बीएड पढ़ता था, मैंने बुक पढ़ा था एलएलबी के टाइम। अब बुक पढ़ने का, जब एक बार आपकी एलएलबी कंप्लीट हो गई तो आपको बुक पढ़ने का टाइम नहीं है, क्योंकि जब आप एक बुक को आप टच करते हो, एक बुक को पढ़ने जाओगे तो दैट विल टेक 3 to 4 months, तो आप अफोर्ड नहीं कर सकते इतना टाइम एक सब्जेक्ट पे। तो आप एक ही जैन की गाइड को प्रीफर करो। अशोक कुमार जैन जो गाइड है वो अलग अलग सब्जेक्ट पे उनकी गाइड है, और बेयर एक्ट पे फोकस करो। कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो, जैसे एलएलएम एंट्रेंस आपको देना है तो बीएचयू है, क्लैट है या डीयू है, तो उनके प्रीवियस ईयर के पेपर को दे। जुडिशियरी के लिए भी आप यही करो। तो मैं यही बोलूंगा, मैं बहुत लिमिटेड हूँ, बहुत रिजर्व हूँ, एंड थैंक यू वेरी मच। अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन हो रिगार्डिंग माई लेक्चर, देन यू मे आस्क। Yes, so good afternoon. Yeah, good afternoon. So first of all, I would like to congratulate you for your multiple achievements. Thank you very much. And so I'm